बहू क्या है? क्या है मम्मी जी? धीरे से बोलती है, इतनी देर चिल्लाने की क्या जरूरत है? वो मैं भूल गई थी मम्मी जी। भूल गई थी, इतना देर चिल्लाती है, क्या है? अब बताएंगी? फिर चिल्लाएंगी? मम्मी जी मैं कह रही आप बताएंगी? क्या हो गया मम्मी जी? बताइए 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 क्या हो गया? आज बहू तो है नहीं, बहू बाजार गई है। अब थोड़ी देर रिहर्सल कर लेते हैं, डांस कर लेते हैं, ये तो बनाती है। और हम जब बनाते हैं तो हम आके खड़ी हो जाती है। अब ये है नहीं, अब जल्दी जल्दी बनाते हैं। मम्मी जी कैसी आवाज आ रही थी? कुछ नहीं बहू, नहीं कुछ अजीब सी आवाज आ रही थी। नहीं नहीं कुछ नहीं, वो पीछे आवाज आ रही होगी। अच्छा मम्मी। हाँ कोई आवाज नहीं आ रही, जाओ जाओ तुम अपना काम करो जाके। ठीक है मम्मी जी। बाजार हो आई? हाँ मम्मी जी। ठीक है तुम अपना काम करो। ठीक है मम्मी जी। कान लगाए रहती है, कान लगा रहती है कि हम क्या कर रहे हैं, इसीलिए कान लगाए रहती है। फिर दौड़ी चली गई। मम्मी जी फिर आवाज आ रही थी। कहा तो था कि पीछे से आवाज आ रही है। ऐसा लग रहा था जैसे कोई भैंस कूद रही है। कान लगाए रहती है इधर ही। नहीं मम्मी जी आवाज मैंने कहा था पीछे से आवाज आ रही है। पीछे से आवाज। और क्या, कितने बार बताया है? देखिए देखिए पीछे से आवाज। अरे पागल, पीछे से आवाज आ रही है, पीछे से। हाँ, पीछे ही तो देख रही थी। पागल हो गई क्या? पीछे से आवाज आ रही है। मम्मी जी वही तो मैं देख रही थी। जा अपना काम कर जाके। पीछे से आवाज कहाँ से आ रही थी? अपना काम कर जाके। किसे आवाज आ रही है? अरे हमने बताया उधर से आवाज आ रही है, पीछे से कहाँ से आवाज आ रही है? आप कान ही लगाए रहती है हर समय, अपने कुछ भी करती है, हम नहीं आते देखने के लिए। मूड खराब करके रख दिया। अच्छा वाला मूड था, रील्स बना रहे थे, खराब करके रख दिया इसने। ये पकड़ लिया मम्मी जी। डांस कर रही थी ना, मैंने पकड़ लिया। तो हाँ मम्मी जी डांस कर रही थी ना मम्मी। और क्या अच्छा मम्मी जी कौन से गाने पे कर रही थी मम्मी जी? सुनोगी? हाँ मम्मी जी सुनाइए। तू मेरी दुश्मन, दुश्मन में तेरा, तू नागिन में सपेरा। बड़ी आई है डांस देखने के लिए, चुपे कान लगा लगा सुना करती है। और सुनोगी? बहू, अरे एक कप चाय ले आओ मेरे लिए। अरे देखो इतनी देर हो गई, अभी तक चाय नहीं लेके आई है। पता नहीं कितनी देर तक चाय बनाती है। घिसिर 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 सारा काम घिसिर घिसिर होता है इसका। फिर ला रही हो कि नहीं? ला रही हूँ मम्मी जी, ये लीजिए चाय। अरे धीरे से आया कर। हाँ मम्मी जी ये लीजिए चाय। खाली चाय लेके आई हो? तो क्या अब आपके लिए पकौड़े? अच्छा, हर समय बस ऑर्डर दिया करती, पकड़िए चाय। खाली चाय? हाँ हर समय ऑर्डर दिया करती, बहू चाय ले आ, बहू खाना ले आ, बहू पकौड़े ले आ। बहू नहीं जैसे नौकरानी लाई है। हम तो कुछ काम करते ही नहीं है। हाँ काम तो करती है, दिन भर बैठी बैठी ऑर्डर देना ये भी तो काम है। अच्छा, तो जाके बिस्कुट ही ले आओ साथ में। या पकौड़ी लेके आओ, बिस्कुट लेके आओ। बिस्कुट खाएंगी? उसका तो मुंह जैसे बिस्कुट की तरह एकदम चपटा है। अच्छा चलिए हमको बता रही बिस्कुट ले आ, बिस्कुट खाएंगी। मेरा मुंह बिस्कुट की तरह है, ये ले। मेरा मुंह बिस्कुट की तरह है, अपना मुंह नहीं देख रही है। मेरा मुंह बता रही बिस्कुट की तरह है, तो खा ले। बिस्कुट की तरह है, अपना शक्ल नहीं देखती कि कैसी है। मेरी शक्ल देख रही बिस्कुट की तरह है। बिस्कुट ये बता रही है, अपना मुंह नहीं देखती है कि कैसा है। मेरा मुंह तो एकदम चांद की तरह सुंदर है। बड़ा चांद, पकौड़ा हो रहा है मुंह तुम्हारा। कौन सा पकौड़ा मम्मी जी? आलू पकौड़ा, बैगन पकौड़ा, कौन सा पकौड़ा हो रहा है? आलू का पकौड़ा हो रहा है। हमको मटकाती है। चलो जाओ अपना काम करो।
सकते हैं तो खाना तुम बनाओ। खाना मैं बनाऊँ मम्मी जी? नहीं, मम्मी जी मैं तो बस मजाक कर रही थी, मैं चाय बना दूंगी, आप खाना बनाइए मम्मी जी। नहीं नहीं, हम तो सीरियस बात कर रहे थे। हम चाय बना लेंगे, तुम खाना बना लेना। अरे मम्मी जी मजाक को भी आप एकदम नहीं। सीरियस। हाँ मम्मी जी। खाना तुम बनाओगी, अच्छा हो गया, मैं अपने मुंह से ही कह दिया। खाना तुम बनाओगी, चाय हम बनाएंगे, बराबर। नहीं मम्मी जी अपना अपना काम में आप रखिए, वो बच्चे नहीं खुद ही अपने काम रातों में। कहने से पहले नहीं सोचती है। हाँ। हाँ, कहने से पहले सोचती नहीं है कि क्या होगा। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाय बाय।